एल्बो अगले पासे लानी सीधी करके बहुत ठीक हो गया। ये पिछला पीस ना पिछला पीस ना बना लीए चाल पहला ही तो बाथां दे विच PPRC की फायरिंग जी होलियां झरियां भी असां ला लईआं ते सीवरेज का पैप जिहड़े ने असीं किचन वाला किचन वो बाथ है वो वाला लैब दे अगले पासे जनाब किचन है बाहरों झरियां लाइया ने ये जनाब इत्थे असीं सिंक दे पॉइंट देने ने जनाब वाशरूम का पैप जा रहा है तो इत्थों असीं किचन का सीधा कड्डां दे वो सरिया चुके आ जिहड़ा उहदे नाल थल्ले दी कड्डां ये जनाब जल्दी पीस असीं इत्थे लाउण लगे 45 दे 2 एल्बो लाए ने। मकसद साडा ये लाने का कि एकदम असीं 90 डिग्री दे विच नहीं मोड़ते पे असीं पीस पा के ते इस तरह लै रहे कि भी ज़्यादा बेहतर तरीके नाल पानी की ना रवानगी सही चलती रहे, पानी रवानगी ना टुरे। 90 डिग्री लाइए तो इत्थों असीं एकदम मोड़ कटाने लेकिन 90 नहीं लाई असीं 245 दियां ला के काम चलाने लगे ये ला लीए फिर अगला पीस लाने।
ਤਿਆਰ ਕੀਤੇ ਆ ਇਹਦਾ, ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਫਿੱਟ ਲੱਗਿਆ ਕਰੋ, ਫਿੱਟ ਕਰਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ